नमस्कार दोस्तों, गवर्नमेंट एग्जाम इन्फो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर यूके ट्रिपल एस ने एक अभी विज्ञप्ति जारी की है। आज ही जारी की गई है ये, अभी कुछ देर पहले। और इसमें जो विज्ञप्ति है वो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा माननीय उच्च न्यायालय उत्तराखंड के अधीनस्थ कार्यालयों में समूह ग के अंतर्गत कनिष्ठ सहायक पद कोड 133 के रिक्त 288 पदों तथा आशुलिपिक / वैयक्तिक सहायक पद कोड 134 के 41 पदों पर सीधी भर्ती हेतु जारी विज्ञापन 1 दिसंबर 2019 एवं विभिन्न विभागों में आशुलिपिक व्यक्तिक सहायक पद कोड 7 की सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु जारी विज्ञप्ति के अनुसार 6 नवंबर 2016 को लिखित प्रतियोगी परीक्षा आयोजित कराई गई थी। और इसी को लेकर यहाँ पर डेट जारी की गई है, जो आपका टाइपिंग टेस्ट होना है इसको लेकर। तो देखिए यहाँ पर उक्त पद कोड 133 और 34 की लिखित परीक्षा परिणाम के आधार पर आयोग के द्वारा पूर्व में विज्ञप्ति संख्या 206 दिनांक 25 जून 2020 एवं पद कोड 7 के लिए की लिखित परीक्षा परिणाम के आधार पर विज्ञप्ति संख्या 650 30 सितंबर 2020 के द्वारा टंकण एवं आंसू लेखन परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों की औपबंधिक श्रेष्ठता सूची आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। तो जैसा कि मैंने आपको ये बता दिया था कि जो औपबंधिक श्रेष्ठता सूची है वो वेबसाइट पर आ चुकी है, और इसी को लेकर यहाँ पर ये अपडेट दी गई है। तो देखिए यहाँ पर ये अपडेट है कि जो पद कोड है 133, 34 और 7 में टंकण और आशुलेखन परीक्षा हेतु जारी औपबंधिक श्रेष्ठता सूची में सम्मिलित समस्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि निम्न विवरणानुसार संबंधित अभ्यर्थियों की टंकण एवं आशुलेखन परीक्षा आयोजित की जाएगी। तो देखिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वो क्या क्या रहने वाले हैं। सबसे पहला देखिए यहाँ पर आपका है कनिष्ठ सहायक, यहाँ पर पद कोड 133 के लिए, जो कि 1 दिसंबर 2019 को यहाँ पर लिखित परीक्षा तिथि हुई थी। टंकण परीक्षा की बात करें तो ये रहेगा आपका 12 अक्टूबर 2020 से लेकर 14 अक्टूबर, यानी 2 दिन रहेगा। ये आपका 2 दिन तक चलेगा ये टंकण परीक्षा कनिष्ठ सहायक 133 पद कोड वालों के लिए, तो ये ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा नंबर 2 आशुलिपिक और वैयक्तिक सहायक की बात करें तो 134 इसका पद कोड है, और इसका भी 1 दिसंबर 2019 को एग्ज़ाम हुआ था। इसमें टंकण और आशुलेखन परीक्षा की बात करें तो ये आपका होगा 3 नवंबर 2020 से 7 नवंबर 2020 तक। तो ये है आशुलिपिक और व्यक्तिक सहायक के लिए। नंबर 3 है यहाँ पर आशुलिपिक व्यक्तिक सहायक पद कोड 07 वालों के लिए, जो कि 6 नवंबर 2016 को हुआ था। इसका जो लिखित एग्ज़ाम है, तो इसकी जो टंकण और आशुलेखन परीक्षा है वो होगा आपका सेम जो होगा आशुलिपिक और व्यक्तिक सहायक 134 पद कोड वाले के लिए, उसी दिन होगा आपका पद कोड 7 वाले के लिए 3 नवंबर 2020 से 7 नवंबर 2020 तक। इसके लिए जो उपरोक्त तालिका के स्तंभ में 5 व 6 के अनुसार टंकण और आशुलेखन परीक्षा हेतु निर्धारित स्थानों एवं समय की जानकारी के समस्त अभ्यर्थियों को 5 अक्टूबर 2020 को आयोग इसके लिए एडमिट कार्ड आपका जारी कर देगा, यानी कि आज से 4 दिन बाद 5 तारीख को यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। तो जिनके भी यहाँ पर जिन्होंने भी इसके लिए एग्ज़ाम दिए हैं और जिन्होंने क्वालिफाई किया है, अगर आपने अभी तक अपना जो औपबंधिक श्रेष्ठता सूची जारी किया गया है वेबसाइट पर उसको नहीं देखा है तो आप जल्दी से देख सकते हैं वहाँ पर जाकर, वहाँ पर आपको मिल जाएगा ये। और जो टंकण और आशुलेखन की परीक्षा हैं उसकी डेट यहाँ पर आ चुकी है जो अभी हमने देखी। तो दोस्तों ये थी पूरी अपडेट, और इसी तरह की और भी अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, ताकि आने वाली सभी अपडेट आपको मिलती रहें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।